गुड इवनिंग दोस्तों। चलो आज देखते हैं क्या क्या मिलता है। ये क्या है? ये खनते हैं। ओ हो दोस्तों, ये तो पहिया दिख रहा है। ये क्या है? ओ हो दोस्तों, ये तो ट्रैक्टर है। चलो चलते हैं आगे, देखते हैं क्या मिलता है क्या मिलता है। टक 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 टक। ओ, ये क्या है? ये तो ऑरेंज ऑरेंज ब्लू ब्लू दिख रहा है। ये क्या है? ओहो दोस्तों, खनते हैं इसको और खनते हैं और खनते हैं। ये क्या? तो ये तो पहिया दिख रहा है दोस्तों। ओहो हो। ये तो बाइक है, लग रहा था कार है 4 पहिए वाली। चलो चलते हैं आगे, देखते हैं क्या मिलता है क्या मिलता है। ये क्या है? खनते हैं इसको। ये तो लड़की लग रही है। ओहो हो, ये तो डॉल है। ओहो, इसको बैठा देते हैं, गाड़ी चलाएगी डॉल। चलो छुक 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 छुक। ये क्या है? इसको भी खनते हैं, देखते हैं क्या है दोस्तों। खनते हैं खनते हैं खनते हैं खनते हैं खनते हैं खनते हैं खनते हैं। इधर ये क्या है? ये तो पहिया दिख रहा है, व्हील। ओहो हो दोस्तों, ये तो रोलर है, रोलर। चलो चलते हैं आगे, चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं। ये क्या है? ये तो लग रहा है गैया खड़ा गया था। ओहो हो दोस्तों, ओहो हो, इसको भी बैठा लेते हैं इस पे, फिर चलते हैं। ये क्या है? खनते हैं इसको, खनते हैं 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 खनते हैं। ओहो हो दोस्तों, ये तो कैट है, कैट। ओहो, इसको छोड़ देते हैं, ये कटा कैट है, इसको भी फेंक देते हैं। चलो चलते हैं आगे, चलते हैं आगे, चलते हैं आगे, चलते हैं। ओ, ये क्या है? खनते हैं इसको, खनते हैं, पूरा खन देते हैं, पूरा खन देते हैं। ओहो हो दोस्तों, ओहो हो दोस्तों, ये तो एरोप्लेन है। चलो चलते हैं, इससे उड़ते हैं। हो, ये क्या है? इसको खनते हैं, देखते हैं क्या है। खनते हैं खनते हैं खनते हैं खनते हैं। वाह, ये तो कार है, एक्सेलेंट कार है। चलो इससे चलते हैं आगे, चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते हैं चलते। ये क्या है? इसको भी खनते हैं, देखते हैं क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है क्या है। ओहो हो, ये तो हेलीकॉप्टर ही। ओहो दोस्तों, चलो आगे चलते हैं चलते हैं चलते हैं। ये क्या है? ये तो एलिफेंट है, बैंड बाजा वाला। बजाता भी है क्या? ओहो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो चैनल सब्सक्राइब करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। बाय।